5 स्क्वायर किलोमीटर की एरिया में फैली ये लेक मेघालय की सबसे बड़ी लेक है और इसी वजह से इसे लोकली बड़ा पानी भी कहा जाता है। ये लेक एक रिजर्वॉयर लेक है जो उमियम रिवर पर डैम बनाने की वजह से बनी है और इसके किनारे पर बैठकर इन खूबसूरत आइलैंड और फॉरेस्ट को देखते देखते वक्त कहाँ निकल जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। मेघालय में आके आप नेचर के इतना करीब खुद को महसूस करेंगे, चाहे वो यहाँ की हवा हो, यहाँ के वाटरफॉल, यहाँ के पेड़, यहाँ मतलब आपको वो हर चीज़ मिलेगी जो नेचर से आपका रिश्ता